ਕਿ ਸੀ ਆਪਾਂ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਾਵ ਰਚਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪੋਇਮ ਸੋਰੀ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਰੀਡ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਓਕੇ। ਸੋ ਪੰਜ ਛੇ ਬੱਚੇ ਹਲੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹੋਲੀਡੇ ਹੋਮਵਰਕ ਨਹੀਂ ਸਬਮਿਟ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਅੱਜ ਲਾਸਟ ਡੇ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏਗਾ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਾਰਕਸ ਲੱਗਣਗੇ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰੁੱਪ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਲਓ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨੰਬਰ ਐਡ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੋਰਡ ਦੀ ਕਲਾਸ ਹੈ, ਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਿੰਸੀਅਰ ਰਿਹਾ ਕਰੋ, ਰਾਈਟ। ਔਰ ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਹੀ ਗਲਤ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰੋਗੀ ਤੇ ਬਨਾਵਟੀ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਬਾਰੇ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਰਕ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਥਰਡਲੀ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਬੱਚੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੇਮ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਹੋਮਵਰਕ ਚੱਕ ਕੇ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲੱਗਣੇ ਨੇ, ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਦਾ ਆਏਗਾ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਹੀ ਨੰਬਰ ਲੱਗਣੇ ਨੇ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਖੁਦ ਕਰੋ, ਰਾਈਟ। ਕਾਫੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹੋਲੀਡੇ ਹੋਮਵਰਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਅਸ਼ੀਨ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੁਨ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਆਦਿਤਿਆ ਦਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਛਯਾਂਕ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਧਵਨੇਸ਼, ਰਾਈਟ। ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹੋਲੀਡੇ ਹੋਮਵਰਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਸੀ ਔਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਫਰਟਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਾਕੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਬਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਸ਼ਬਦ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਣਾ ਪਿਤਾ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਤਾ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੇ ਸਮਾਨ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਣਾ ਰਖਵਾਲਾ ਮੰਨਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਰਵ ਵਿਆਪਕ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੀ ਹਰ ਸਮੇਂ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਨ ਦੀ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਮੁਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਉਹ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸੋਰਟ ਆਊਟ ਉਹਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਹਰ ਇੱਕ ਜੀਵ ਜੰਤੂ ਨੂੰ ਸਿਰਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਇਨਸਾਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਂਸੁੱਖ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨਾਮ ਪਿਆਏ ਮਹਾਂਸੁੱਖ ਪਾਇਆ, ਰਾਈਟ। ਮਹਾਂਸੁੱਖ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸੁੱਖ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਸੱਚੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੱਚੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਵਧਾਈ ਦੇ ਪਾਤਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਸੀ ਇਹਦਾ ਸਾਰ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਨਸਰਸ ਨੇ ਬੇਟਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਲੌਂਗ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਨਸਰਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟ ਡਾਊਨ ਕਰ ਲਓ। ਫਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਜਾਂ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੇਂਦਰੀ ਭਾਵ ਜਾਂ ਵਿਸ਼ਾ, ਹਾਂਜੀ ਪ੍ਰਭਗੁਣ। ਯੈਸ ਮੈਮ, ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ ਸ਼ਬਦ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪੰਜਵੇਂ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਰਤਾਜ ਹੋਏ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਾਧ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੈ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੂੰ ਹਰ ਥਾਂ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਸਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੋਤ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਸਾਡਾ ਆਸਰਾ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਸਾਡਾ ਮਾਣ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿਰਜਿਆ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਜਗਤ ਇੱਕ ਅਖਾੜਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਜੀਵ ਜਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਹਰ ਕੰਮ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ
किसी भी जीव ते किसी का भी जोर नहीं चल रहा, सिर्फ परमात्मा उन्होंने अपनी कठपुतलियां वांग नचा रहा है। परमात्मा का नाम सिमर के असी बड़ा आत्मक आनंद प्राप्त करते हाँ। परमात्मा के गुण गाउण नाल साडा मन ठंडा ठार हुंदा है। परमात्मा की प्राप्ति वास्ते सानू आत्मक उत्साह की लोड़ हुंदी है। ते गुरु की कृपा, जिस इंसान उत्ते गुरु की कृपा हो जाए उसनु परमात्मा की प्राप्ति हुंदी है। वेरी गुड। और कोई बच्चा केंद्रीय भाव या विषय वस्तु सेम ही है बच्चे? एनीवन? पहला मैं बोलिया, फिर प्रभु ने बोलिया। स्टार्टिंग प्रभु की बहुत ज्यादा अच्छी सी, ठीक है। गुरु अर्जन देव जी आप शहीदा दे सरताज भी कहते हाँ, क्योंकि इन्होंने तत्ती तवी उत्ते बैठ के शहीदी दी सी, ठीक है। इन्हों आप शहीदा दे सरताज कहने, क्यों? क्योंकि इन्हों तो पहला चार गुरु हुए सन, इना चार गुरु तो इन्होंने ही पहला जो सन गुरु सन इन्होंने शहीदी दी सी, ठीक है। इन्हों तो बाद गुरु तेग बहादुर जी, गुरु गोबिंद सिंह जी इन्होंने शहीदी दी सी, ठीक है। इसलिए आप इन्होंने शहीदा दे सरताज भी कहने हाँ। सो वेरी गुड प्रभगुण। एनीवन एल्स? और कोई सुनाना चाहेगा? आज बड़ी अटेंडेंस हले तक बच्चे बहुत घट आए नहीं, थोड़ी 28 ही ने। कोई नहीं सुनाना चाहेगा? अशीन? गुड अशीन, हाँ जी बोलो बेटा। यस मैम। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता का रचना सिखा ने पंजवे गुरु श्री गुरु अर्जन देव जी की रचना है। इस रचना दे विच श्री गुरु अर्जन देव जी दसते हैं कि परमात्मा ही साडा पिता है, परमात्मा ही साडी माँ है, परमात्मा ही साडा रिश्तेदार है, ओही साडा भरा है। परमात्मा ही है जो साडी हर थावां ते रख्या करता है। जे परमात्मा ही साडी रख्या करता होवे तां सानू किसी भी कोई गल का डर चिंता नहीं होंगी। परमात्मा की कृपा दे नाल ही असीं उस दे नाल एक डूंगी सांझ पा सकते हाँ। परमात्मा ही साडा आसरा है। परमात्मा तो बिना अते उस दे वर्गा होर कोई नहीं है। एही है जिसने पूरी सृष्टि नू रचिया है, अते एही है जो सर्वशक्तिमान है। असी इस दे चलाए हुए रास्ते ते ही हमेशा चलदे हां। ते जिस काम विच परमात्मा दी रजा होवे असी ओही काम हमेशा करदे हां। परमात्मा दा नाम सिमर के ही सानू बड़ा आत्मक आनंद प्राप्त असी करते हाँ। अते अंत में श्री गुरु अर्जन देव जी ने कहा है कि परमात्मा के गुण गाण दे नाल ही सानू उस सच्ची थां ते असी अपना हिस्सा पा सकते हाँ। अते जे साडे उपर परमात्मा की कृपा होवे ते असी उस सच्चे गुरु की भी प्राप्ति बड़े आराम नाल कर सकते हाँ। वेरी गुड, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन केंद्रीय भाव या विषय वस्तु। सेकंड क्वेश्चन लिखो बेटा। गुरु अर्जन देव जी ने परमात्मा नाल केहड़े केहड़े रिश्ते स्थापित करके सत्कार प्रगट किया? ठीक है, हुण असीं इहदे विच रिश्ते लैणे ने जो इस शब्द विच आए हुए ने। सिर्फ तुसीं एक लाइन दे विच रिश्तेआं दे नाम नहीं लिखने, बल्कि इहनूं लोंग क्वेश्चन दे लई इलैबोरेट करना है, ठीक है। किहड़े किहड़े रिश्ते स्थापित किते ने इस शब्द विच गुरु जी ने परमात्मा दे नाल केड़े केड़े रिश्ते स्थापित किते ने, स्थापित करके तां उहनां दा किदां सत्कार प्रगट किया है, इह तुसीं दसना है। हां जी प्रभगुण। इस शब्द विच गुरु जी ने परमात्मा नाल पिता दा, मां दा, रिश्तेदार दा ते भरा दा रिश्ता स्थापित किया है। उन्होंने यह कहा है कि परमात्मा ही उन्होंने पिता है, परमात्मा ही मां, परमात्मा ही रिश्तेदार, परमात्मा ही भरा है। क्योंकि एक इंसान अपने माता पिता तो बिना नहीं रह सकता, तो ऐदा ही गुरु जी यह कहते हैं कि वह अपने परमात्मा तो बिना नहीं रह सकता। ठीक है, गुड। और कोई
सी बेटा ये सिर्फ शब्द अशीन ने और प्रभु ने नहीं सुनिया, तुसी भी सुनिया है, ठीक है। आप पूरे 35 मिनट से उदिता लगाए सके मंडे नू, राइट। पार्टिसिपेशन करो, एक दो बच्चे ही बोल रहे ने रोज, बाकी भी बोलो, इजी है। एक बच्चे ने बोल दिता उन्हों देख के, तुसी भी उदा ही बोलो। ओके ठीक है, कि गुरु अर्जन देव जी ने परमात्मा नाल केड़े केड़े रिश्ते स्थापित किए हैं, माता दा, पिता दा, बंदा मतलब रिश्तेदार दा और भरा दा, क्यों किए हैं, फिर तुसी ए भी लिखना, सिर्फ एक लाइन में ही नहीं करना। जिस तरह प्रभु ने कहा कि माता पिता दा रिश्ता क्यों स्थापित किया है, क्योंकि गुरु जी परमात्मा नूं अपने माता पिता मानते हैं, कि जिस तरह आप अपने माता तो बिना नहीं रह सकते, सानू माता ने ही, वैसे तो सानू माँ ही इस दुनिया में लैके आई है, ठीक है, पर साडा सिरजनहार कौन है, परमात्मा है। माता पिता नूं भी इस धरती उत्ते परमात्मा ने ही लियांदा है, ठीक है। बंधप है, भरा है, किस तरह बंधप, किस तरह कि जिस तरह आप हर एक दुख सुख अपने रिश्तेदार सांझे करते हाँ, करते हैं ना आप अपने रिलेटिव दुख सुख सांझे, उस तरह ही आप परमात्मा के नाल हर एक दुख सुख सांझा करते हाँ। मैं तुम्हें पहला भी दसा जो सू खुशी मिलती है तो आप बाबा जी का थैंक यू बोलते हैं, ठीक है। अगर सानू कोई दुख आता तो आप कहने कि हे परमात्मा मैं इन्नी शक्ति दे कि मैं इस दुख विचों निकल सका, आप करते हैं ना दुख सुख साझा करते हाँ, वैसे उन्होंने सब कुछ पता है, परमात्मा जानी जाने, ठीक है। बंधक क्या है, क्योंकि आप हर एक साडा सब कुछ आप दुख सुख साझा करते हाँ। भरा क्यों कहा गया है, क्योंकि भरा जड़े होंगे वो साड़ी रक्षा करते हैं, इसे तरह ही परमात्मा भी साड़ी रखवाली करते हैं, ठीक है। ये चीजा करके उन्होंने परमात्मा प्रति सत्कार प्रगट किया है, ठीक है। इस तरह तुम इसका आंसर लिखोगे, डन। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन लिखो, संसार किसने बनाया ते किवें बनाया, संसार किसने ते किवें बनाया। वेरी इजी क्वेश्चन, संसार किसने ते किवें बनाया, किसने बनाया वो तो तुहानू पता ही है। या एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि परमात्मा नूं सिरजनहार क्यों कहा गया है, ठीक है, सिरजनहार क्यों कहा गया, या इस तरह भी आ सकता है वाला क्वेश्चन। हाँ जी, किवें बनाया, किसने दा आंसर मिल गया थानू, परमात्मा ने, ठीक है। किद्दां बनाया, आपां परमात्मा नूं क्यों सर्वशक्तिमान मनदे हाँ, ये भी एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है। इहदे विचों मतलब शब्द विचों दी लॉन्ग क्वेश्चंस निकल सकते हैं, होर भी ज्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ठीक है। बनाया किस तरह है, संसार परमात्मा ने बनाया है, ते देखो कि परमात्मा ने किद्दां बनाया, परमात्मा ने हर एक बंदे नूं सिरजिया, ठीक है। ते बंदे नूं जदों उन्होंने सिरजिया ते उन्होंने की किया, हर एक जीव जंतु नूं उहदे अकॉर्डिंगली जो भी उन्हां दा काम सी, उन्हां दी जिम्मेवारी सी, वह उन्हां नूं सौंप दिता, ठीक है। ते परमात्मा तो उपर कोई भी नहीं है, उन्हां तो दूसरा कोई नहीं है, सब तो वड्डा ते सब तो सर्वशक्तिमान परमात्मा ही है, ठीक है। ते उन्होंने इस पूरी दुनिया दी ओह रख्या करदे ने, उन्हां नूं पालदे ने, ठीक है। इस तरह तुसीं इह वाला लिखना है कि किवें बनाया, ठीक है। कि संसार विच जिन्ने भी रिश्ते हन, उन्हां सारे रिश्तेदार रिश्तियां नाल उपर कहणे इक परमात्मा दा नाम है जो कि सच्चा है, ठीक है। क्योंकि बाकी रिश्ते हुंदे तां सच्चे ही आ, पर रिश्ते जो इंसान मर जाता तो रिश्ते नाते रहते नहीं कोई भी, है ना। पर एक इंसान का सब तो जड़ा नाता होंदा है, गूढ़ा नाता होंदा है, वह परमात्मा दे नाल होंदा है, क्योंकि परमात्मा ने उन्हें सिरजिया, अंत विच जो उन्हें मरना है तो उन्हें जाके परमात्मा विच ही मिलना है, ठीक है। इसलिए परमात्मा ने सब नूं सिरजिया है, उन्होंने सिरजना जड़ी है बहुत व्यापक है, ठीक है। ते उन्होंने हर एक व्यक्ति उन्हें ही कम्मा ते लाया होया है जिन्हां दे वो काबल सन, ठीक है। काबिल ना लिखो, काबल लिखो, क्लियर है। थर्ड क्वेश्चन, डाउट होए तो पूछ जरूर लियो बेटा हैंड रेस करके। लास्ट क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है, उसके बाद विच आपां शॉर्ट क्वेश्चंस करांगे। परमात्मा दा नाम सिमरन नाल की प्राप्त हुंदा है, परमात्मा का नाम सिमरन नाल की प्राप्त हुंदा है। कि जिहड़ा आपां क्वेश्चन है
ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਕਾਵਿ ਰਚਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਲਮੋਸਟ ਕਰਦੇ ਹੀ ਆਏ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਂਡ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹੀ ਹੈ, ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਪਣਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਚਾਹੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਲਈਏ, ਹਲੇ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅੰਤ ਤੇ ਇਸ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਵਿਅਕਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਐਨੀਵਨ? Shayang, unmute yourself. Shayang. यस मैम, हाँ जी, परमात्मा दा नाम सिमरन नाल की प्राप्त हुंदा है? परमात्मा दा नाम सिमरन नाल स्पीक सानू सुख लाउडली। प्राप्त हुंदा है। शयान, परमात्मा दा नाम सिमरन करन नाल सानू सुख प्राप्त हुंदा है अते रब दी दरगाह विच थां मिलदी है। सानू रब दा नाम लेना चाहिदा है जिस नाल साडा मन हल्का हुंदा है अते सुख दी प्राप्ति हुंदी है। ਸਾਨੂੰ ਪੁੰਨੇ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਅਵਸਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗੁੱਡ। ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਸਰ ਪਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਹੈਂਡ ਰੇਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਦਾਂ ਹੀ ਅਨਮਿਊਟ ਕਰਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ। ਗੁੱਡ ਆਂਸਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਰਮਾਨ, ਓਕੇ, ਅਸ਼ੀਨ। ਯੈਸ ਮੈਮ, ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਮਿਹਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਆਸਰਾ ਦਾ ਸਥਾਨ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰ ਕੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਣ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਸੱਚੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਸੱਚੇ ਦਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਥਾਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰ ਕੇ ਹੀ ਸਾਡਾ ਮਨ ਠੰਡਾ ਠਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਆਤਮਕ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗੁੱਡ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਮਹਾ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੈਟਰਨ ਚੇਂਜ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਦਿੱਤਿਆ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਲੌਂਗ ਕੁਐਸਚਨ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਣੇ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪੈਟਰਨ ਕਿਵੇਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਿਲੇਬਸ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਪੁੱਛੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਮਹਾ ਸੁਖ ਪਾਇਆ, ਤੁਕ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਤੁਕ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਵਾਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਵੇਟ, ਹਾਂਜੀ ਅਦਿੱਤਿਆ मैम, मैंने कहना था साथ साथ एमसीक्यू भी करवा दो ताकि पता चल जाए कैसे कैसे टाइप के एमसीक्यू आएंगे। मैं बेटा ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਣੇ ਹਨ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਵਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਪਾਂ ਨਵੇਂ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਵੀ ਕਰਵਾਣਾ ਹੈ। ਓਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਮ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਣਗੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਕਰਨੇ ਹੀ ਕਰਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇੱਕ ਆਂਗੀ ਦੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰੈਮਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਸੈਟਰਡੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜ਼ਫਰਨਾਮਾ ਇੱਕ ਆਂਗੀ ਦੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰੂੰਗੀ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਹੋ ਸਕੂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਗਰੁੱਪ ਵਿੱਚ ਆਣਗੇ। ਸੀ, ਆਪਾਂ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਧਿਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੁੱਖ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇਸ ਭਵ ਸਾਗਰ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣਾ ਹੀ ਕੱਢਣਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਸੱਚੇ ਸੁੱਖ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੱਚਾ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮਿਲਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲੌਂਗ ਕੁਐਸਚਨ ਡਨ ਬੇਟਾ, ਨੋਟ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਏ ਹੋਣਗੇ ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਹਾਡੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਕਸਟ ਬੁੱਕ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਸੀਗੇ, ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਐਕਸਟਰਾ ਨੇ, ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖ ਜ਼ਰੂਰ ਲਿਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਸ਼ਾਰਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰਸ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਸ਼ਾਰਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਛ ਵਰਡ ਮੀਨਿੰਗ ਨੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਐਮਸੀਕਿਊਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਰਡ ਮੀਨਿੰਗ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸ਼ਾਰਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰਸ
असाइनमेंट थोड़ी ग्रुप में आ जाएगी। पहला ठीक है, यह काव्य रचना यहाँ ऊपर पूरा नाम आएगा, तू मेरा पिता तू है मेरा माता शब्द किस दा रचया होया है। ठीक है, हुण मैं इत्थे पूरा नाम नहीं लिखूंगी बट क्वेश्चन उदा ही आएगा। ठीक है, पूरा फुल फ्लेज, यह शब्द किस दा रचया होया है। हुण जिस तरह आदित्य ने क्या एमसीक्यू टाइप सुन लो किदा आएगा कि तू मेरा पिता तू है मेरा माता शब्द किस तरह रचया होया है। ते चार ऑप्शंस तुहानू दित्तियां जा सकदियां ने, श्री गुरु नानक देव जी, श्री गुरु अमरदास जी, ठीक है, श्री गुरु अर्जन देव जी, ते भाई गुरदास जी। ठीक है, ये चार ऑप्शंस हो गईयां, ओदे विचों दी तुसी सही वाली ऑप्शन चुननी है, तो श्री गुरु अर्जन देव जी। ठीक है, एस एम सी क्यूज भी थानू आ सकते हैं क्योंकि जिहड़ा पैटर्न है वो एमसीक्यू से अकॉर्डिंगली ही है। ठीक है, पर जरूरी नहीं कि तुसी वो थानू ग्रामर दे विचों दी एमसीक्यूज भी पूछ सकते हैं। ठीक है, हर एक चैप्टर का आपां थोरली रीड करना ही करना है। राइट, सेकंड क्वेश्चन, श्री गुरु अर्जन देव जी सिखां दे किन्ने गुरु हन। ठीक है, श्री गुरु अर्जन देव जी सिखां दे किन्ने गुरु हन, ये आपां कीता होया है ऑलरेडी, प्रभु ने भी स्टार्टिंग विच दस्या सी सिखां दे पंजवें गुरु। ठीक है, सिखां दे पंजवें गुरु सन गुरु जी दी, श्री गुरु अर्जन देव जी दी शाखाकार रचना केड़ी है। ठीक है, शाखाकार रचना, हां जी प्रभगुन, सुखमनी साहब। ठीक है, सुखमनी साहब, आपा कहंदे की इनू सुखा दी मनी। ठीक है, सुखमनी साहब, सुखा दी मनी। राइट, जे तुसी तुहानू दस्या सी ना मैं कि जे तुसी इहदा जाप करदे हो तो तुहानू बहुत ज्यादा आत्मिक सुख प्राप्त हुंदा है। ठीक है, सुखमनी इहनां दी शाहकार, शाहकार मतलब बहुत वड्डी रचना। ठीक है, सुखमनी साहिब, कल्ला सुखमनी नहीं लिखना आपां, कॉमर्स विच लिखना है तुसी। राइट, नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, गुरु जी दे माता पिता दा नाम। ठीक है, क्योंकि हुण एमसीक्यूज ने सो तुहानू रचनहार बारे, ठीक है, या जिहड़े आपां वार्तक लेख करने ने उहनां दे लेखकां बारे या कहानीकार बारे, तुहानू उहनां दे जीवन बारे भी पुछा जा सकदा है। ठीक है, एमसीक्यूज दे विच, सो हुण आपां पूरा जिहड़ा उपर दित्ता हुंदा ना उहनां ने ब्यौरा वो भी असीं रीड करना है, तो उहदे विचों भी आपां शॉर्ट क्वेश्चन बनाने ही बनाने ने। ठीक है, सो माता पिता जी, पिता जी श्री गुरु रामदास जी, सिखां दे चौथे गुरु ते बीबी पानी जी। ठीक है, नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन, गुरु जी माता पिता नूं किस रूप विच देखदे हन। गुरु जी माता पिता नूं किस रूप विच देखदे हन। जस्ट वेट बेटा, जस्ट वेट,
ओके ठीक है, अपनी आईडी दे नाल आओ, किसी दी दूसरे दी आईडी बना के ना आओ और हैंड रेस कर रहे हो उपरो दी तुसी। आई थिंक प्रबुन हैंड रेस किने कीता सी पहला? ओके हां जी बेटा बोलो। प्रबुन परमात्मा दे रूप विच देखते हैं। ठीक है गुड राइट, परमात्मा दे रूप विच देखते हैं। क्लियर नेक्स्ट बच्चे, तुहानूं जिसां ये भी एमसीक्यूज विच आ सकदे ने, गुरु जी माता पिता नूं किस रूप विच देखदे हन, परमात्मा दे रूप विच, भरा दे रूप विच, बंधव दे रूप विच, ठीक है, या संसार दे रूप विच, ठीक है, इस तरह दे एमसीक्यूज आ सकदे ने। सो आंसर इज परमात्मा दे रूप विच। हुण शॉर्ट इहदे होर शॉर्ट क्वेश्चन पा सकदे ने, जिस तरह इहदे विच वर्ड मीनिंग आए ने, ठीक है, बंधव, बंधक शब्द का अर्थ, प्राता शब्द का अर्थ, ठीक है, पौ शब्द का अर्थ, काड़ा शब्द का अर्थ, ठीक है, और केड़े केड़े आए ने, ओट, ए अलग अलग क्वेश्चन बनने से, पर मैं अलग अलग क्वेश्चन नहीं बनाने, ठीक है, तुसी इनू इको ही विच ले सकते हो, वैसे तो ये छेवां सतवां अठवां नौवां दसवां इस तरह किन्ने क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। पौ शब्द का अर्थ अवर, अवर अखाड़ा, ठीक है, उपाय, तुद का मतलब ही आ सकता बेटा, ठीक है, तुद, उपाय, असाड़ा, त्याय, महासुख, हर, शीतलाया, जिता, के लास्ट है बिखाड़ा, ठीक है, अर्थ दसो। कॉपी ऊपर नहीं लिखना तो तुसी अपने बुक उत्ते ही पेंसिल दे नाल इनू लिख सकते हो, अगर तुसी कॉपी ते नहीं लिखना था, ठीक है, ओके। सो पहला बंधक, ठीक है, बंधक शब्द का की अर्थ है, एनीवन, बंधक शब्द, अर्शीन, हां जी अर्शीन, रिश्तेदार, वेरी गुड, बंधक शब्द का अर्थ है रिश्तेदार। नेक्स्ट प्राता, अर्शीन, प्रा, ठीक है, प्राता मतलब प्रा, पौ, डर, डर, ठीक है, काड़ा, चिंता, वेरी गुड, चिंता, ओट, सहारा, वेरी गुड, अवर, हम अवर जान पता, अवर ना कोई दूजा, अवर मींस दूजा नहीं, ठीक है, अखाड़ा, खेडन दी थां या संसार, हां जी ठीक है, एथे तुसी बेटा अखाड़ा मतलब वो नहीं है ना कि पहलवाना दे कुश्ती करन दी थां नो, एथे अखाड़ा तो मतलब है संसार, दुनिया, ठीक है, जिथे सब दा खेल चल रहा है, खेल दा रचयिता कौन है, परमात्मा, तुद, तुहाडे, तुहाडा, गुड, उपाय, पैदा, ठीक है, असाड़ा, असाड़ा, वेरी गुड, त्याए, नाम त्याए, महासुख पाया, नाम जपना, हां जी नाम जपना, महासुख,
बहुत बहुत वड्डा सुख, हाँ मतलब ना वड्डा, बहुत वड्डा सुख हर परमात्मा परमात्मा शीतलाया ठंडक, हाँ जी जिता जिता जित जित प्राप्त की थी, ठीक है बिखाड़ा बिखम, वेरी गुड बिखाड़ा बिखम खेल, ठीक है बिखाड़ा जियो के जो जिसनो गुरु की प्राप्ति हो जाती है वो की करता है दुनिया से जित प्राप्त कर लेता है, ते बिखम जेड़ा खेल है दुनिया का बहुत वड्डा खेल है इस मोह माया का खेल है उसको पार हो जाता है, वेरी गुड अर्शी, ठीक है राइट। सो फिलहाल आप यही करेंगे इन नंबर सिक्स ही रहने दो, इन अलग अलग नंबर पाने की कोई जरूरत नहीं है, या तो अपनी बुक से कर लो या नोटबुक से करना तो वेल डन, ठीक है अगर तुसी करना चाहते हो वेल एंड गुड है तुसी कर सकते हो, ठीक है फिलहाल असं अज इन्हें ही करेंगे बेटा, बाकी आप कल शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है और हो सके तो आप कुछ कुछ एमसीक्यूज भी करेंगे, क्लियर है जे सानू टाइम मिले तो असं ग्रामर के थोड़े बहुत मुहावरे भी कर लवेंगे, ओके सो लास्ट वन मिनट इज लेफ्ट, किसी का कोई डाउट हो मैंने पूछ लो, एनी डाउट फ्रॉम योर साइड, और हॉलीडे होमवर्क भेज दो बच्चे आज तक भेज दो, कल तो दोबारा चेक नहीं होना फिर, नो डाउट ओके।